हर दिन वो बिल्ली चुपचाप फोन लेकर बैठ जाती। घंटों तक सिर्फ शॉर्ट्स देखती रहती थी। कभी डांस वीडियो, कभी फनी जानवर, कभी गेमिंग। ना भूख लगती ना प्यास, बस स्क्रीन की दुनिया में खो गई थी। एक दिन उसका फेवरेट वीडियो चैनल डिलीट हो गया। वो बिल्ली उदास होकर दीवार की तरफ मुंह करके बैठ गई। अब उसे शॉर्ट्स देखने का भी मन नहीं करता था। उसने फोन को एक कोने में रख दिया और पहली बार बाहर जाकर खुले आसमान को देखा। धीरे धीरे वो असली दुनिया में वापस आने लगी। अब वो हर दिन खेलती है, दौड़ती है और असली खुशियाँ महसूस करती है। लेकिन फिर तुमने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया, अब बिल्ली फिर से उदास हो जाएगी।